उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले के पहाड़ी ब्लॉक अंतर्गत नांदी चौराहे पर देख लीजिए, पहली बारिश पर ही हो गया है यहाँ पे जल का भराव। और ये पहली बारिश में इस प्रकार की हालत है। आप देख सकते हैं, हमारे कैमरामैन पीछे दिखा रहे हैं, ये देखिए, ये जल भराव है और यहाँ पे हमेशा ये समस्याएं बनी रहती हैं। इस खबर को कई बार हमने पुष्टि की है, लेकिन अधिकारी ध्यान नहीं दे रहे हैं।